दूजा नहीं चाहिए। ये जानवर हमने कदीर को गिफ्ट कर दिया। कदीर इज़ अ चाइल्ड विद डिसेबिलिटीज़, मगर इसकी ये डिसेबिलिटीज़ इसको इन जानवरों से प्यार करने से और इनका शौक़ करने से नहीं रोक सकती थी। तो इसीलिए जब इसने ये चूज़ा मांगा तो ना हमने इसको रोका और ना किसी और ने। ये मेरा शागिर्द से बहुत शौक था चूजे का, और आज मैं इसे ग्रैंड पे लेके आया हूँ। तो इंशाल्लाह चूजा पसंद किया भाई ने। पसंद आया चूजा? आया। पाल लेगा ना? पाल लेगा, पहले भी इसने रखे हुए हैं छोटे छोटे।